morning, dear students. Yesterday, in previous lectures, we discussed about the calendar, basic fundamentals, and some related questions. Today, we will discuss previous pattern-based questions and some new patterns questions. So, I hope you understood your previous lectures. Today, let's suppose today is a 18th June 2020, we will find out the day, which day is today. सबसे best example है, अपने को पता है, answer भी हमें पता है, but according to calculation, we will find out the answer. I told you, go in previous year, 2019, okay, 2019 means stay first, 2000 divide by 400 plus 19th year plus 19 divide by 4 and next step 0 plus 19th plus 4 means total you will receive 23 days. Now for the 8th June means in January total we have 3 odd days. 2020 divided by 4 means 0, it means that is a leap year, and leap year February we have 1 odd day. For March 3 odd days, for April 2 odd days, for May 3 odd days, and June 8th of June we have given 4, 4, 3, 7, 7 and 5, 12 plus 8 June, that is 20, means total 20 plus 23. 20 plus 23, you will be 43, and 43 divide by 7 means 1 remainder, and 1 remainder means Monday. Today is a Monday, we already know that is the formula regarding to that. Means according to that formula, we will find out each and every question's day. Next question, according to that, 12th July 1998, same 1998, stay first 1900 plus 98 divided by 4, 24 means for the we will find out the 300 remainder, and for the 300 remainder we have 1 odd days, 1 plus 24 plus 98, total 123 days, total 123 days. After that, for the 12th July, for Zen, first of all we will check 1919, that is a normal year, and according to normal year we will calculate January 3, is that right? 1900, 400, 300 के लिए I already told you, because for the 100 we have 5 odd days, for the 200 we have 3 odd days, for the 300 years we have the 1 odd days, and for the 98 we have 24 leap year plus 98 plus 25 means 123 is the total, and for the Jan 3
फोर द फेब 0, फोर द मार्च 3, फोर द अप्रैल 2, फोर द मई 3, फोर द जून वी हैव 2 और जुलाई टोटल वी हैव 12 डेज मीन्स 6, 6 to 8, 8, 8 and 5 that is 13th and 12th, 25 addition 4, 148 divide by 7 1 means Monday will be there means Monday will be there. Now in next pattern we will receive two date, 2 months, 2 years and we will find out their day according to that and I am giving you one example of that that is 15th April 2007 we have Friday find out the 25th July 2011 day अब इस टाइप के क्वेश्चंस को डील करेंगे मींस फर्स्ट इन द प्रीवियस पैटर्न वी हैव ओनली वन डे और हम लोग डे है वो फाइंड आउट हम लोगों ने इजीली कर लिया फॉर द ओल्ड डे फॉर द नेक्स्ट टाइप ऑफ पैटर्न इसमें हमें डेट भी डिफरेंट है मंथ भी डिफरेंट है ईयर भी डिफरेंट है वी विल कैलकुलेट द गिवन डेट डे करना क्या है फॉर द स्टेट फर्स्ट जो डेट गिवन है 25 माइनस 15 मींस 10 और 10 डिवाइड बाय 7 मींस 3 और डे 3 और डेज हम लोगों को हो गया उसके बाद में इन दोनों से स्टार्ट मींस अप्रैल मई एंड जून अप्रैल में वी नो 2 और डेज मई में वी हैव 3 और डेज एंड जून वी हैव 2 और डेज सो टोटल वी हैव 7 और डेज एंड 7 डिवाइड बाय 7 मींस 0 और डेज फॉर द ईयर इन 2007 How many odd days are there? 1 in 2008, 2 because that is a leap year. In 2009, 1 in 2010, again we have that is a normal year. Total we have 5 odd day. Total we have 5 odd day. तो 5 और डे है प्लस 3 और डेज प्लस 0 5 प्लस 3 या दैट इज 8 8 डिवाइड बाय 7 1 या आप लोगों को ऐसे समझ में नहीं आया तो ये टोटल इससे यहां से 10 आया था यहां से 7 आया ठीक है और यहां से 5 आया तो इट मींस 10 प्लस 7 प्लस 5 मींस 22 divided by 7 means 1 remainder. या तो आप इंडिविजुअली इनको 7 से if you are receiving the number above 7 then you can divide इंडिविजुअली by 7 तो उससे आपकी कैलकुलेशन इजी हो जाएगी या फिर आप इनको सारों को ऐड करके और इनका जो 7 से डिवाइडेशन कर देंगे तो आपका 1 आ गया अब 1 में हमें क्या करना है जो आपका गिवन है गिवन क्या है फ्राइडे गिवन है और फ्राइडे का कोड है वो 5 होता है 5 प्लस 1 जो रिमाइंडर हमारा आंसर आया उसको इसमें ऐड किया ऐड करने के बाद में क्या होगा आपका 6 हो गया और 6 कोड फॉर द सैटरडे मींस 25th जुलाई 2011 के लिए आपका जो डे होगा दैट विल बी सैटरडे वापस से रिपीट कर देता हूं इन फर्स्ट स्टेप हम लोगों ने जो डेट गिवन है उनका डिफरेंस कैलकुलेट किया वो हमें 10 आया 10 को मैंने अभी आपको बताया कि अगर आपके पास 7 से अबव जो भी नंबर्स आ रहा है उनको वहीं पे डिवाइड कर दो इससे कैलकुलेशन इजी हो जाएगी तो आपका
थ्री और डेज आ गया इसके अंदर से, उसके बाद में आपने अप्रैल का निकाला, मई का निकाला, ओके, फिर जून का निकाला, और जून का निकालने के बाद में हम लोगों को पता है अच्छे से कि हमारा जुलाई में हम लोगों को इसका डेट का हमने ऑलरेडी क्लेरिफिकेशन कर लिया, तो हमारा 7 आ गया, तो 7 मैंने यहाँ नोट कर दिया। आफ्टर दैट हमें जो इयर्स का कैलकुलेशन है अकॉर्डिंग टू प्रीवियस क्वेश्चंस 2007, 2008, 2009, 2010 हम लोगों ने कैलकुलेट किया, टोटल वी विल रिसीव द 5-4 डेज, टोटल किया, सम अप किया, सम अप करने के बाद में 22 आया, 22 को 7 से डिवाइड किया, वी विल रिसीव 1 और डेज, और 1 और डेज को हम लोगों ने फ्राइडे में ऐड किया, फ्राइडे में ऐड करने के बाद में 1 और डेज, इट मींस दैट इज अ सैटरडे, दैट इज द थिंग्स बिहाइंड दैट। सेकंड एसी पैटर्न बेस नोट डाउन द थिंग्स, दूसरा करते इजीली समझ में आ जाएगा। क्वेश्चन है 20 जुलाई 1918 मंडे, 22 अक्टूबर 1927 डे, ठीक है। अब हमें क्या करना है, अगेन सेम थिंग, फर्स्ट इन स्टे फर्स्ट जो आपको डेट गिवन है उसका 22 माइनस 12 यू विल रिसीव 10, ठीक है, 10 आपको रिसीव हो गया। स्टेप सेकंड के अंदर हम लोग वर्क करेंगे, ये आपका डेट के लिए वर्क हो गया, एंड दैट विल बी फॉर द मंथ, जुलाई से स्टार्ट होंगे, फॉर द जुलाई वी हैव 3 और डेज, आई गेस वी हैव 3 और डेज, सितंबर वी हैव 2 और डेज, अक्टूबर वी ऑलरेडी, दैट इज टोटल 8 और डे फॉर द ईयर 1918 के अंदर कितने और डेज आएंगे, हमें ये लीप ईयर नहीं है, 1 आ गया, 19th के अंदर क्या आएंगे, 1 आ गया, 1920 के अंदर क्या आएगा, हम लोगों को लीप ईयर को चेक करते हुए हमें चलना है, इस चीज का ध्यान रखना है। 1920 इज ए लीप ईयर 2 आ गया, 1921 आपका 1 आ गया, 1922 है वो आपका 1 आ गया, then 1923 will be 1, 1924 will be 2, क्योंकि आपको अच्छे से पता है कि leap year है वो 4 से divide करेंगे तो आपका ये leap year बन जाएगा। after that 1925 1, 1926 1 and 1927 1, सॉरी जिस ईयर का निकालना है वो तो हमें ऐड करना ही नहीं है, इसको हम लोग ऐड करेंगे 1 2 4 5 6 7 8 9 10 11, टोटल वी विल रिसीव 11 ओ डेज। अब हमें क्या करना है, लास्ट स्टेप, स्टेप फर्स्ट का जो ओ डेज आया 10, स्टेप सेकंड का जो ओ डेज आया 8, प्लस स्टेप थर्ड का जो, दैट इज स्टेप थर्ड का जो ओ डेज आया दैट इज 11, टोटल आपका हो गया 18th 1929 divided by 7 is equal to 1 रिमाइंडर, मींस 1 रिमाइंडर मींस प्लस 1, और मंडे प्लस 1 मींस 1 plus 1 is equal to Tuesday, ट्यूजडे विल बी योर आंसर, दैट इज द थिंग बिहाइंड दैट। वन क्वेश्चन फॉर योर प्रैक्टिस, आप लोग करेंगे इसको, उसके बाद में ये आपकी दोनों जो पैटर्न्स आपको गिवन है, मींस अगर इस टाइप के क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में आता है कि अगर आपके पास दो डिफरेंट डिफरेंट डेट्स है, उन डिफरेंट डिफरेंट डेट से हमें जो उसका डेज है वो कैलकुलेट करना है, देन वी विल कैलकुलेट दीस थिंग, हमें फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल वर्क ऑन द डेट, सेकेंड थिंग फॉर द मंथ, थर्ड थिंग्स फॉर द ईयर, ओके। नेक्स्ट पैटर्न, डेट डिफरेंट, मंथ सेम, ईयर सेम, ठीक है। 12th June 2020, 22 June 2020, इन आवर क्वेश्चन व्हेनेवर वी विल रिसीव सेम मंथ सेम ईयर एंड डिफरेंट डेट, देन वी विल कैंसिल आउट दिस थिंग। आफ्टर दैट 22 minus 12 means 10
10 divided by 7 we will receive 3 remainder. 3 means Wednesday, means आपका 22 जून को आपका वेडनेसडे होगा. आज के लिए भी हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, जैसे मान लीजिए टुडे इज 8 जून, ठीक है, वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा. 4 आया, ठीक है, इसको किस तरह से करना है, क्वेश्चन इस तरह से आएगा आपके पास. अब कैसे क्वेश्चन होता है, 10th April 2020 यू विल हैव द सैटरडे, फाइंड आउट 30 April 2020 day means now that is cancel out 30 minus 10 then 20 20 divide by okay beta you have 10 April 2020 that is Saturday, find out the 30 April 2020 which day will cancel out April and year, you will receive 30 minus 10 that is 20 20 divided by 7, 14th, 6, 6, Saturday already 6, ठीक है, तो Saturday plus 6, या 6 plus 6 is equal to 12, 12 divided by 7, 5, means next day will be on 13th April 2020, Friday will be there, कि आपका Saturday था, सैटरडे में आपको क्या किया आप लोगों ने, सैटरडे में 6 को ऐड किया, 6 को ऐड करने के बाद में यू विल रिसीव 12, 12 को अगेन वी डिवाइडेड बाय 7 देन वी विल रिसीव द 5 एंड 5 कोड इज 4 फ्राइडे. नेक्स्ट टाइप का जो पैटर्न्स होता है उस पैटर्न में आपका क्या होगा कि आपका डेट है वो सिमिलर होगी, बाकी मंथ डिफरेंट होगा, जैसे 5th March 2011, 5 August 2011, इस दिन कौन सा डे बताया है, इस दिन हमें बताया है संडे, तो हमें इसके लिए जो डे है वो फाइंड आउट करना है. तो इसके लिए जो डे फाइंड आउट करेंगे हम लोग क्या करेंगे, इसके अंदर आपका डेट से डेट, ईयर से ईयर कैंसिल, मार्च से हम लोग कैलकुलेट करेंगे फॉर द मार्च और डे दैट इज 3, फॉर द अप्रैल we have 2, for the May we have 3, for the June we have 2, for the July we have 3 and August का हम लोग कर ही रहे हैं, तो August के लिए total we will receive 10, 13 day divide by 7, 13th divide by 7 you will find out the 6 remainder or 6 Sunday plus 6 means Saturday, Sunday का 0 होता है, 0 plus 6 is equal to 6 और 6 का जो code है that is a Saturday, ठीक है, ऐसे ही आपका year का 12th March 2014 will be Sunday, find out 12th March 2018 day, ठीक है, इसके अंदर हमें क्या करना पड़ेगा, ये cancel out हो गया आपका, उसके बाद में 2014 के लिए हम लोगों ने फाइंड आउट किया दैट इज ए नॉर्मल ईयर वन और डे, 2015 वी हैव नॉर्मल ईयर वन और डे, 2016 वी हैव टू और डे बिकॉज दैट इज ए लीप ईयर एंड 2017 वी हैव वन, टोटल वी विल फाइंड आउट 5 और डेज एंड 5 और डेज का मीनिंग आप लोगों को अच्छे से पता है दैट इज 0 plus 5 then 0 means we have the Sunday, 0 plus 5 that is 5 and 5 means Friday. ये patterns है बेटा आपके जो examinations के अंदर जो questions आते हैं उन questions का जो pattern होता है वो ये होता है. अब एक normal question आता है जो आपके normally पूछते हैं repeating of the calendar, repeating of the calendar. सबको पता है कि In every 400, your calendar will repeat. Means 400 साल के अंदर आपका calendar है वो completely repeat हो जाता है. जैसे मैं मान लीजिए कि आपका 9 May 1619 is a Thursday. तो 9th May 2019 will be Thursday. मीन्स इन दोनों के अंदर प्लस 400 कर दिया
और 400 करने का मतलब अब नेक्स्ट कब आएगा उसके अंदर 400 अपन ऐड करेंगे तो 2419 मींस 9th में 2419 को थर्सडे होगा, ये हमें याद रखना है। दैट इज द इम्पोर्टेंट थिंग कि एवरी 400 ईयर्स में आपका जो कैलेंडर है वो रिपीट हो जाता है और उसको हम इस तरह से कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। अब हमें इन ए सिंगल सेंचुरी रिपीटेशन मींस मान लो कोई सेंचुरी है 2000 चल रही है, 2000 के अंदर कोई ईयर है कि मान लिया कि 2009 है, 2009 सिमिलर ईयर उस सेंचुरी में कब आएगा तो उसके लिए क्या प्रोबेबिलिटीज होती है, क्या क्या होता है। इसमें क्या होगा कि आपका नॉर्मल ईयर टू नॉर्मल ईयर हमें चेक करना पड़ेगा या लीप ईयर से लीप ईयर हमें वी विल चेक, या कभी ये भी हो सकता है कि लीप ईयर टू नॉर्मल ईयर या नॉर्मल ईयर से लीप ईयर, ये कैसे होता है। अगर इस केसेस में होगा तो हमें ये ध्यान रखना है कि वेन एवर वी विल रिसीव फर्स्ट जैन टू 28 फेब तक की अगर कोई डेट क्वेश्चन में दी हुई है तो उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि लीप ईयर का फाइंड आउट हमें कब पता पड़ेगा कि आपका 29th फेब है उसके अकॉर्डिंग हमें फाइंड आउट होगा। तो क्वेश्चंस में कई बार क्या होता है कंफ्यूजन क्रिएट करने के लिए ये दे देते हैं वो लीप ईयर भी होता है और फिर भी हम लोग उसको लीप ईयर कंसिडर नहीं करेंगे। क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि अगर मान लीजिए मैंने आपको बोल दिया कि फर्स्ट जैन 2020 है उसको कौन सा ईयर है तो आप फर्स्ट जैन के अकॉर्डिंग आप ये लोग डिफाइन नहीं कर, या फिर उसका कोई आप लोगों को एग्जांपल में दे दिया कि फर्स्ट जैन को ये डे है तो उस दिन नेक्स्ट कौन सा होगा क्योंकि उस पर लीप ईयर का कोई इफेक्ट नहीं होगा। एक क्वेश्चन आएगा उस क्वेश्चन में हम लोग देख लेंगे। अब अगर मान लीजिए आपका कंप्लीट कैलेंडर है वो रिपीट करना है, कंप्लीट कैलेंडर है उसको अगर रिपीटेशन, अगर एक छोटा सा उसका फॉर्मूला है उस फॉर्मूलो को हम लोग नोट करेंगे। क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए आपको ईयर दिया हुआ है 2009 को हम लोग क्या करेंगे, 9 आपके पास जो गिवन है तो 9 को हम लोग डिवाइड करेंगे 4 से, तो 9 को डिवाइड करेंगे 4 से तो हमारे पास क्या आएगा, 1 रिमाइंडर आएगा। 1 रिमाइंडर आ गया इट मींस कि हमें उसकी किस तरह से कैलकुलेट मींस, अगर जैसे मान लो कोई कभी रिमाइंडर 1 आए कभी 2 आए कभी 3 आए, क्योंकि आपको पता है 4 से जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर या तो 0 आएगा या 1 आएगा या 2 आएगा या 3 आएगा, उसके अलावा कोई फोर्थ रिमाइंडर नहीं आएगा। तो आपको क्या करना है कि जब भी आपके पास जो ईयर गिवन है उस गिवन ईयर के अंदर आपके पास अगर रिमाइंडर 0, 1, 2, 3 के अंदर कुछ आ रहा है तो अगर मैं कुछ नंबर्स आपको एक फिक्स नंबर आपको प्रोवाइड करवा देता हूं वो अगर आप उसमें ऐड कर लेंगे तो वो ईयर है वो कंप्लीटली उसका रिपीटेशन हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको 2009 है इसके अंदर 9 को मैंने, अगर मान लो सेंचुरी को डिवाइड नहीं करना हमें ये ध्यान रखना है 2009 है इसके अंदर जो 9 है 9 को मैंने 4 से डिवाइड किया वी विल रिसीव 1 रिमाइंडर। 1 रिमाइंडर रिसीव हुआ तो 1 रिमाइंडर के लिए हमें क्या करना पड़ेगा आपको प्लस 6 करना पड़ेगा तब आपका 2015 में आपका कैलेंडर है वो रिपीट हो जाएगा। एक टेबल नोट डाउन कर लीजिए आप लोग, क्या क्वेश्चन बता रहा हूं वो क्लियर कर देता हूं कि एक सेंचुरी है उस सेंचुरी के अंदर कौन सा ऐसा ईयर है जो रिपीट हो, जैसे मान लो 2009 के अंदर जो जो डेट डे आए वही 2015 के अंदर आएंगे, ऐसा रिपीटेशन हमें चेक करना है। तो उसके लिए एक सिंपल सी टेबल है, उस टेबल के अंदर आपको क्या करना है कि ये रिमाइंडर है आपका, ठीक है, रिमाइंडर के बाद में हाउ मेनी इयर्स वी विल ऐड। अब आपको पता है हमें जब भी लीप ईयर फाइंड आउट करना होगा तो लीप ईयर फाइंड आउट करने के लिए हमें सिर्फ 4 से डिवाइड करना पड़ेगा ईयर के अंदर, बट इन सेंचुरी वी विल डिवाइड 400 बाय 400। तो रिमाइंडर क्या क्या पॉसिबिलिटीज है, या तो 0 आएगा या 1 आएगा या 2 आएगा या 3 आएगा, ठीक है। उसके बाद में अगर 0 आया तो हमें प्लस 28
28 है वो ऐड कर देना है। अगर हमारे पास 1 आया तो हमें प्लस 6 कर देना है, अगर हमारे पास 2 आया तो हमें प्लस 11 कर देना है, और अगर हमारे पास 3 आया प्लस 11 कर देना है। चेक कर लेते हैं हम लोग, जैसे 2020 है तो 20 का मैंने बताया आगे वाला पोर्शन, सेंचुरी में नहीं, 2020 आगे वाला पोर्शन 20 डिवाइड बाई 4, यू विल फाइंड आउट द जीरो रिमाइंडर। ठीक है, जीरो रिमाइंडर मीन्स आपको 28 प्लस करेंगे, मीन्स 20 प्लस 28 यू विल फाइंड आउट 48, मीन्स 2048 और 2020 ये दोनों के कैलेंडर सेम होंगे। बेटा बहुत क्वेश्चंस आते हैं इस पे, इन दोनों के कैलेंडर सेम होंगे, तो हमें इस टेबल को बहुत अच्छे से लर्न करना है कि अगर आपका जीरो रिमाइंडर आएगा तो प्लस 28 मेंशन करेंगे, अगर 1 रिमाइंडर आएगा प्लस 6 मेंशन करेंगे, अगर 2 आएगा तो 11 करेंगे, 3 आएगा तो 11 करेंगे। ये हमें बहुत अच्छे से करना है। जैसे मैं एक क्वेश्चन लेता हूं, उस क्वेश्चन के अंदर जैसे आपका आ गया, ये क्वेश्चन है कि 15th मार्च 2011 यू हैव मंडे, तो 15th मार्च 2000 विच ईयर विल बी कम मंडे, क्वेश्चन ये आता है इस पे। हमें क्या करना है, 11 है उसको 4 से डिवाइड करेंगे, तो 11 को 4 से डिवाइड करेंगे तो वी विल रिसीव 3 रिमाइंडर, और 3 रिमाइंडर के लिए आई ऑलरेडी टोल्ड यू कि हमें प्लस 11 करना है, तो 11 प्लस 11 इज इक्वल टू 22, मीन्स 2022 के अंदर आपका वो ईयर आ जाएगा, 2022 के अंदर आपका वो ईयर आ जाएगा जिसके अंदर 2011 और 2022 का कैलेंडर सेम होगा। नेक्स्ट सिमिलर प्रॉब्लम है जो और डेज पे डिपेंडेंट है, जैसे ये लास्ट क्वेश्चन है आपके कैलेंडर का, उसके बाद में अपन एक्सरसाइजेस करेंगे आपकी क्लासेस में। 5th फेब 2014 इज ए मंडे, फाइंड आउट 5th फेब 2000 मंडे, यू हैव ऑप्शन ए 2025, ऑप्शन बी 2020, ऑप्शन सी 2022, ऑप्शन डी 2024। ये हमें फाइंड आउट करना है, बहुत इजी है। ठीक है, डू द ट्राई ऑफ दैट। अब अपन क्या करेंगे, क्या करेंगे, मैंने आपको बताया है 2014 है, उसमें से मैंने 14th लिया, 4 से डिवाइड किया, आई विल गेट द टू रिमाइंडर, यही करेंगे हम लोग। ठीक है, टू रिमाइंडर फाइंड आउट हुआ, तो टू रिमाइंडर के लिए हम लोग क्या करते हैं, प्लस 11 करते हैं, मीन्स आपका 2014 प्लस 11 मीन्स 2025, ए को टिक कर देंगे अपन। 2025 इज ए राइट आंसर? नो बेटा, 2025 इज नॉट योर राइट आंसर। हम लोग क्या करेंगे इसके लिए, फिर दूसरा मेथड चलेगा, क्या होगा इसके अंदर। फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल चेक 2014, वन और डेज आएगा, 2015 वन और डेज आ गया, 2016 टू और डेज आ गए। ठीक है, उसके बाद में 2017 वन और डेज, 2018 वन और डेज, 2019 वन और डेज। ठीक है, ये अपना हो गया। ये क्यों, इसका फॉर्मूला ये होगा, कितने नंबर ऑफ आएंगे, 4, 5, 6, 7 सेवन और डेज कैलकुलेट होंगे, मींस 2020 के अंदर ये कैलेंडर रिपीट हो जाएगा। क्यों होगा, इसका मैं आंसर दे देता हूं आपको, वो इसलिए होगा बेटा, मैंने इससे पहले आपको बताया था कि लीप ईयर से नॉन लीप ईयर, ठीक है, या नॉन लीप ईयर से लीप ईयर, मींस आपको
इस टाइप के क्वेश्चंस के अंदर आपको सबसे पहले डेट देखनी है। डेट देखनी है तो आप देखो 5th Feb 2020, 5th Feb 2020 और 5th Feb 2000 क्या? आप ये बताओ कि 5th Feb पे लीप ईयर का कोई इफेक्ट पड़ेगा क्या? 5th Feb पे लीप ईयर का कोई इफेक्ट पड़ेगा क्या? बेटा मुझे नहीं लगता कि इसका कोई इफेक्ट पड़ेगा। क्यों? क्योंकि अगर मान लीजिए वो आपका लीप ईयर है तो भी वही दिक्कत है। वो जो टेबल है वो कब अप्लाई होगी? जब अपने को उसका लीप ईयर का इफेक्ट पड़ेगा। मींस अपने को ऐसी डेट गिवन है जिसका कोई जिसमें लीप ईयर पे इफेक्ट क्रिएट हो रहा है, उसी टेबल्स के थ्रू या उसी पैटर्न के अकॉर्डिंग वो होगा। इसको हम लोग हमारी जो ऑर्डिनरी मेथड है उस ऑर्डिनरी मेथड के थ्रू ही सोल्व करेंगे और आंसर विल बी 2020। यू कैन चेक, आपके पास मोबाइल है, मोबाइल के अंदर आप चेक कर लें कि 2014 का जो कैलेंडर है वो 2020 के अंदर एज इट रिपीट हुआ है। ठीक है, तो हमें इन चीजों का ध्यान रखना है। अगर इस पैटर्न पे बेस कोई क्वेश्चन आएगा तो वो पैटर्न पे बेस इस टाइप का क्वेश्चन आएगा, और इस टाइप के क्वेश्चंस आएंगे तो हमें उसके बाद में चेक करना है। चेक करना है, ऑप्शंस हम लोग देखेंगे। ये ऑप्शन से होगा, 19 तक हम लोगों ने देखा नहीं हुआ, 20 के अंदर आके इसका ऑप्शन हम लोगों ने चेक किया, तो ऑप्शन चेक करने के बाद में हमें पता चलेगा कि 2020 के अंदर आपका कैलेंडर रिपीट हो जाएगा। तो ये क्वेश्चन मुझे पता है इसमें आपके कंफ्यूजन क्रिएट होगा, लेकिन फिर भी फॉर द कंफ्यूजिंग द थिंग्स कि हमें ये किया क्यों, क्योंकि ये ऑलरेडी मैंने पहले बता दिया था। इस क्वेश्चन को इस तरह से हम लोग डील करेंगे, इस क्वेश्चन को हम ऑप्शंस के थ्रू सोल्व करने का ट्राई करेंगे, उससे हमारा रिजल्ट है वो अप्रोप्रिएट आएगा और इस प्रॉब्लम को हम ऐसे सिमिलर प्रॉब्लम्स और डिस्कशन करेंगे। आई होप यू अंडरस्टूड ऑल द थिंग्स। बेटा दैट इज योर वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इन NTSC फ्रंट ऑफ यू। देर आर 1 to 2 क्वेश्चन आर देर फॉर द बेस्ड ऑन द कैलेंडर। आई होप यू अंडरस्टूड ऑल द थिंग्स। थैंक यू सो मच फॉर द वॉचिंग द वीडियो।